ਕਿਹੜਾ ਸੈਕਟਰ ਹੈ ਜੀ ਬਾਈ? नहीं सब्जी नहीं डालती आज भैया न्यू फोन सेकेंड हैंड ऐसे मल्टीप्लाई बोलो बस कि यहाँ पे से ये भी आना हो कवर को लेना हो एक्सचेंज में आना हो और बस और इधर भी देख गया ऐसे अपने इधर हो गया एक दो तीन जगह हो गया फोन पे आजा आजा टच डाल दे अंजर का बटन पर याद रखना तो बैटरी भी पड़ी है ना something uncomfortable. ਕਿਹੜਾ ਸੈਕਟਰ ਹੈ ਜੀ ਬਾਈ? नहीं सब्जी नहीं डालती
ਕਿਹੜਾ ਸੈਕਟਰ ਹੈ ਜੀ ਬਾਈ? नहीं सब्जी नहीं डालती थोड़ा अपने क्या लेना ਕਿਹੜਾ ਸੈਕਟਰ ਹੈ ਜੀ ਬਾਈ?